जंगल का राजर शीर एक जंगल में राजर शीर बहुत अर्से से राज करता था उस जंगल में तमाम रहने वाले जानवर उस राजर से बहुत खुश थे लेकिन अचानक जंगल में खुश कुसाली आई सारे जानवर बग्योट पानी के आविस्ता आविस्ता मलने लगे एक दिन शेट को बहुत त्यास लगी वो पानी की तलाश में पूरे जंगल में इधर से उधर बटकने लगा उसकी हालत बहुत खराब थी वो बहुत कमजोर हो गया था काफी दोर तक चलने के बाद शेट को एक दालाब नजर आया शेट दालाब को देख कर बहुत खुश हुआ और दालाब की तरह बढ़ा तो शेट ने देखा के दालाब में पानी बहुत कम था शेट जैसे ही पानी पीने लगा अचानक वहाँ एक बालू आ गया खेरो मैं बहुत प्यासा हूँ मैं दुसरे जंगल से आया हूँ इसलिए पहले मुझे पानी पीने दो अड़ो गालू तुम्हें पता नहीं के मैं जंगल का रज़ा हूँ किसका जंगल कौन सा जंगल मेरा कोई राजा नहीं पानी तो सर्फ मैं पीऊंगा अरो गरो तुम्हें कहीं से भी हला है मैं तुम्हें पानी नहीं पीने दुपा ये मेरा पानी है मैं अपना पानी किसी को पीने नहीं देता हाँ हाँ तो मुझे क्या मारोगे अपनी हालत तो देखो कितना कमजोर हो गए हो सारे जंगल के जन्वर मर चुके हैं शीर और बानू आपस में लईने लगे अचानक वहां पे गिद आ गया अरे ये आपस में किस तरह से लड़ रहे हैं अगर ये इसी तरह आपस में लड़ते रहे तो एक दूसरे को मार देंगे हाँ यही सही रहेगा और बेसे भी यहां इतना सूखा है तो बड़े मज़े हैं हर जगा खाना ही खाना है उसी दोरान बानू की नजर कित पर पड़ी अरे ये क्या लगता है ये कित हमारे मरने का इंतजार कर रहा है शेर हमारी वलाई इसी में है हम आदा आदा बानी पी कर अपने अपने रास्ते निकल जाए नई तो मैं तुम्हें नई छोड़ूँगा और तुम मुझे हाँ तुम सही के रहे हो एक दुसरे को नुक्सान पुचाने में कोई फाइड़ा ने इस गित की नजर हम दोनों परे उन दोनों ने बड़ी समझदारी के साथ तालाब के पानी को मिल बाट कर पी दिया और अपने अपने रास्ते चल परे आस्मान में गित के हाथ मायूसी नगी और दुखी हो कर वो वहां से चला गया इस कहानी से हमें ये सबख मिलता है कि हमें लगने की बजाए आपस में मिल जुल कर रहना चाहिए